हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे हड्डियों से अगर कट कट की आवाज़ आती है तो इसके पीछे क्या कारण है। शुरुआत करते हैं वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल पर डे हेल्थ से संबंधित एक वीडियो ज़रूर अपलोड की जाती है। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो आइए जानते हैं हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। हड्डियों और जोड़ों में कभी कभी चटकाने या टक टक की आवाज़ आना कॉमन बात है, और यह आमतौर पर हम आपको बता दें कि कोई ज़्यादा हानिकारक नहीं होता है। इसका मतलब यह नहीं है कि आपको जोड़ों की गठिया जैसी कोई गंभीर बीमारी है। कभी कभी ये आम होता है। कुछ लोगों को उंगलियां चटकाने की आदत होती है, उस वजह से भी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है। कभी कभी ऐसा होता है कि उम्र जैसे जैसे आपका बढ़ता है वैसे वैसे यह आवाज़ आने की समस्या बढ़ती जाती है। जैसे जैसे आपका एज बढ़ता है हड्डियों से लुब्रिकेंट्स कम होने लगता है। उम्र बढ़ने के साथ जोड़ों में के कुछ कार्टिलेज खराब होने लगते हैं और यह बुढ़ापा में और ज़्यादा ही बढ़ जाता है। इसलिए यह आवाज़ दर्द या सूजन के साथ भी होता है। जब दर्द और सूजन आपके जोड़ों में होता है तो भी यह आवाज़ होता है। इसके लिए हमें कौन से उपाय अपनाना चाहिए, किन उपायों को करके हमें राहत मिल सकता है, इसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस वीडियो को क्लिक करके आप ज़रूर देखें। ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने पर हमें क्या उपाय करने चाहिए, इसका वीडियो हमने पहले ही बना दिया है। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू सो मच।